अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सबसे पहले आप सबको जुम्मा मुबारक। तो आज जुम्मे का दिन था, मैं सुबह उठा, रेडी हुआ, तो अब आया हूँ अपने पोल्ट्री फार्म। तो मैंने कहा आपको आज की डिटेल बताऊँ कि क्या पोजीशन है। आज दूसरा दिन है मेरी पोल्ट्री फार्म में, मेरे ब्रायलर चीज़ों का। तो अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मैं पोल्ट्री फार्म में हूँ, मौसम भी बहुत ज़्यादा गर्म था, तो अभी आपको दिखाते हैं चूज़े। चेक कर ले, माशाल्लाह गर्मी की वजह से मैंने पर्दे बिल्कुल नीचे ज़मीन पे गिराई हुए हैं। मौसम आज बहुत ज़्यादा गर्म था, कल बारिश हुई थी हल्की हल्की, उस वजह से आज मौसम हबस बनी हुई है। थोड़ी सी बारिश की वजह से हबस बनी हुई है। तो माशाल्लाह आज चीज़ों का दूसरा दिन है, आप देख लें। अभी देखें ये चीज़ें कैसे मेरे हाथ की तरफ आएंगे। ये चेक कर लें, माशाल्लाह छलांगे लगा रहे हैं, छलांगे लगा रहे, बहुत तेज़ है माशाल्लाह। भागने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये मेरे हाथ आ चुके हैं, इसे भागने कहाँ देता हूँ मैं। चूजे मोबाइल को देख रहे हैं और मोबाइल के कैमरों को देख रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि कोई दाना है, मोबाइल की तरफ आते हैं। देख लें, सारे मोबाइल के देख के मोबाइल की तरफ सारे पहुँच रहे हैं। मोबाइल आईफोन के 3 कैमरे हैं ना, तो इस वजह से समझ रहे हैं कि कोई दाना वगैरह डाल रहे हैं, तो सारे पहुँच गए हैं। फिर अभी चेक करते हैं कोई दाना बीच में मरा हुआ तो नहीं है, क्योंकि इसमें छोटे छोटे दाने जो बीमार होते हैं या जो बिल्कुल लो क्वालिटी के बीच में आ जाते हैं, तो अक्सर बीच में दाने दो मर जाते हैं हर रोज़। देख लें, एक ही मरा पड़ा हुआ है, नहीं जिंदा है अभी, ऐसे लग रहा है जैसे मर गए हैं, अभी जिंदा है। एक ही पड़ा हुआ है, ये सुबह निकला था, छोटा भाई था जिस टाइम, तो उस वक्त ये एक दाना निकला था। बाकी माशाल्लाह आप देख लें, चेक कर लें। अभी आप देखें ये भागेंगे किस तरह। पानी वगैरह फीड वगैरह बिल्कुल बराबर है माशाल्लाह। इनके हल्के हल्के सफ़ेद पर आ गए हैं, आज दूसरा दिन है लेकिन हल्के हल्के सफ़ेद पर आ गए हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता फिर अपनी असल शक्ल में आ जाएंगे। चेक कर लें माशाल्लाह। फ़िलहाल तो आज इनका दूसरा दिन है, तो इंशाल्लाह डेली रूटीन पे आपको मैं दिखाऊंगा प्रॉपर। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आज की रूटीन में मेरे पोल्ट्री फार्म में आज दूसरा दिन था और एक दो दाने अमवात हुई हैं इनमें, तो बाकी माशाल्लाह चीज़ों की कंडीशन तो बिल्कुल ठीक है। तो ये थी आज की कंडीशन। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो फाइनल लुक मैं आपको दिखाता हूँ, आप चेक कर लें। ये है फाइनल लुक पोल्ट्री फार्म की, आज दूसरा दिन है इनका। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।